अब मैं इसे रिमोट से चला के दिखाता हूँ आपको, देखो। राइट गाइस, अब आप देख सकते हैं कि ये गाड़ी पूरी तरीके से रिमोटली ऑपरेटेड है, देखना। मस्त है यार, बचपन याद आ गया। और यहीं से ही मैं इसके गियर भी चेंज कर सकता हूँ, देखना। अभी गाड़ी की रफ्तार बढ़ेगी, देखना, ये तेज हो गई। फुल स्पीड में चलाते हैं, ये फुल स्पीड है, देखो। वाह यार, मज़ा आ गया यकीनन।